अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं हूँ दीवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीवान मेडिसन। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हेडालिन सिरप की। हेडालिन सिरप का सही इस्तेमाल कैसे करते हैं, छोटे बच्चों में और बड़ों में डोज़ कैसे दिया जाता है और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, इसी वीडियो में सब जानेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो शुरू करते हैं। हेडालिन सिरप। हेडालिन सिरप के कंपनी की बात करें तो ये सरल कंपनी की है, जो एक मल्टीनेशनल कंपनी है। अगर इसकी अवेलेबिलिटी की बात करें तो ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से बआसानी मिल जाएगा। अगर बात करें इसके रिटेल की तो ये 149 रुपये 150 तक का आपको मिल जाएगा। उसके अलावा अगर इसके फ़ायदे की बात करें तो आपको खांसी है, खुश खांसी हो या बलगमी खांसी हो, दोनों के लिए ये बेहतरीन है। उसके अलावा अगर गले में ख़राश है, गले में दर्द है या गले में सोजिश वगैरह है तो भी आप हेडालिन सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको सांस या दमे की बीमारी है, सांस में रुकावट है या सांस की वजह से आपको खांसी वगैरह हो रही है तो भी आप हेडालिन सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको खांसी की वजह से एलर्जी है या एलर्जी की वजह से खांसी है तो भी आप हेडालिन सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर बलगमी खांसी है या खुश खांसी है तो भी आप हेडालिन सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर डोज़ की बात करें तो छोटे बच्चे कम से कम भी 5-6 साल से ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं। वो 1 चमचा सुबह 1 चमचा शाम इस्तेमाल कर सकते हैं, तकरीबन 10 से 12 साल तक। उसके अलावा अगर 10 से 12 साल से ऊपर है तो 2 चमचे सुबह 2 चमचे शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा खांसी के अलावा नज़ला हो, ज़ुकाम हो या नाक से पानी आ रहा हो या आँखों से पानी आ रहा हो या एलर्जी हो तो भी आप हेडालिन सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा गले में ख़राश हो या गले में दर्द हो, सोजिश हो तो उसके भी लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपको खांसी की वजह से सांस लेने में तंगी हो रही है या सांस या दमा है तो भी आप हेडालिन सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं।